हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब अच्छे ही होंगे। तो ये मेरा ऐसे बोलूँगा कि ये मेरा पहला ब्लॉग है और मैं अभी फ़िलहाल हूँ स्टेशन पे। घर से निकला हूँ, जो कि मेरा घर यहाँ से बस 5 मिनट की दूरी पे है और मैं जा रहा हूँ ट्रीटमेंट के लिए। मतलब ऐसे बोल सकते हैं, मेरे कमर में थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी तो बस जा रहा था। तो जस्ट मैंने कुछ देखा, मतलब यहाँ के व्यूज़ इतने प्यारे आ रहे थे तो मैंने सोचा कुछ शूट करके आप लोग को भी दिखाया जाए। तो दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये है यहाँ का कुछ प्यारा व्यू, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये देखो, ये मेरी ट्रेन भी आ चुकी है यहाँ पे, तो अब मैं इसमें चढ़ूँगा और भी मंडी स्टेशन है अपना, तो वहीं पे उतरूँगा, वहाँ से फिर घर पे जाऊँगा एंड देन सो ऑन। इसके बाद जो भी होगा मैं आपको वीडियो में बताते रहूँगा। और ये देखो गाइस, क्या प्यारा व्यू आ रहा है, क्या ही प्यारा व्यू है, मस्त एकदम। और वहाँ से एक और ट्रेन आ रही है पीछे से और सब मस्त। क्या प्यारा प्यारा मौसम हो रहा है मुंबई में, मतलब क्या बात, बारिश के बाद का मौसम, यही मतलब देखने को कैसा मस्त अच्छा लगता है। और यहाँ पे ट्रेन आ चुकी है, अब मैं इसमें चढ़ूँगा, फिर मैं दिखाता हूँ आपको जर्नी आगे की कैसे होती है। ठीक है, मिलते हैं फिर, बाय बाय। मैं चढ़ चुका हूँ, अभी होपफुली जगह मिल ही जाएगी मेरे को बैठने के लिए। जगह तो बहुत सारी है लेकिन वो मैटर करता है मैं कहाँ बैठूँगा। मस्त एकदम विंडो सीट मिल जाए तो ठीक है। ठीक है, और मिल भी गई है। ठीक है, मिलते हैं फिर। तो वीडियो बनाने का मूड तो था लेकिन अभी बारिश हो रही है यहाँ पे, क्या ही शूट किया जाए और क्या ही आपको दिखाया। एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ, देखो। तो मैं स्टेशन पे आ गया हूँ और बारिश हल्की हल्की गिर रही है और फ़ोन का भी थोड़ा ज़्यादा डर लग रहा है जाने का, क्योंकि 2 बार तो ये जा चुका है ऑलरेडी। तो इस बार नया लेंगे, तुम्हारा भाई थोड़ा अमीर हो रहा है, नया लेंगे इस बार। और हम जाएंगे यहाँ से कुछ गलत काम करते हुए, मतलब इलीगल तरीके से क्रॉस करेंगे रेलवे ट्रैक, जो कि मैं आपको तो स्टेशन से चल के मैं जा रहा हूँ, भिवंडी स्टेशन पे मैं उतरा और यहाँ से मैं चल के जा रहा हूँ रिक्शे के लिए, क्योंकि ये जो हैं ये लोग वहाँ पे नहीं जाते हैं, उसके लिए हमको हाईवे से रिक्शा लेना होता है आगे से। तो ये यहाँ का कुछ ऐसा मार्केट है, यहाँ का है ठीक ठाक ऐसा बोल सकते हैं, लेकिन अभी क्लीन इंडिया कहाँ होने वाला है। जब तक लोग झुकेंगे नहीं तब तक ये रुकेगा नहीं। देखो सब ऐसे रोड पे कचरा फैला के रखा है, वो सब तो ठीक है, देखते आगे जाएंगे। मैं आ गया इधर, लेकिन अभी जाऊँ कहाँ से वो नहीं समझ में आ रहा है हमको। ये रोड पे गड्ढे हैं या गड्ढे में थोड़ी सी रोड है यहाँ की, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और मेरे पैर का बहुत बुरा हाल हो चुका है, मैं नीचे नहीं देखूँगा तो शायद मेरा मुंह भी टूट सकता है, ऐसी सिचुएशन है यहाँ की। और वो जिस रास्ते से मैं जा रहा था वो रास्ता एक्चुअली बंद है, वहाँ पे ढेर सारी ट्रक्स खड़ी हैं, तो जाने का रास्ता ही नहीं मिला। अभी दूसरे जगह से जा रहा हूँ, पता नहीं वहाँ पहुँचूँगा या नहीं, लेकिन ये रास्ता दूसरा है। हाईवे तो दिख रहा है, अभी बस रिक्शा वहाँ से मिल जाए ताकि मैं घर तक जा सकूँ। बस चल रहा हूँ। ओके। उफ, ये ट्रैफिक जाम देखो, अब इसमें मैं कहाँ ढूंढूँ, मुझे कहाँ से रिक्शा लेना है। माँ कसम भाई, एकदम बवंडर भूचाल वाला जाम लगा हुआ है यहाँ पे, जाऊँगा कहाँ से वो नहीं समझ में आ रहा है। ये छोटी सी जगह दिख रही है, यहीं से मैं भी घुसूँगा। क्या मैं घुस सकता हूँ क्या? अरे वाह, देखो पतले होने का कुछ तो फ़ायदा है, ये कभी कभी हमको पता चलता है। लोग बोलते खाता नहीं है, पीता नहीं है, पतला है, ये है वो है। देखो मोटा हो गया रहता तो अभी निकलता नहीं वहाँ से मैं। ठीक है, मैं आ चुका हूँ वहाँ पे, अभी आगे से पकड़ना पड़ेगा। देखते हैं कौन से भैया हमको पकड़ रहे हैं। हम नहीं पकड़ेंगे भैया, हमको पकड़ेंगे, पूछेंगे कहाँ जाना है, कहाँ जाना है। देखो भैया ने पूछा अभी, पुरना। ठीक है।
अभी हम निकलते। तो इतनी सब मुश्किलें पार करने के बाद मैं पहुंच चुका हूं अपने घर के पास। तो अभी मैं जाऊंगा घर पे फ़िलहाल। हाँ कल मिल थोड़ा नहीं, थोड़ा ज़्यादा रेस्ट करूंगा क्योंकि मैं बहुत थक गया हूँ। इतने बड़े बड़े गड्ढे थे, रिक्शे वाले भैया ने इतना ज़्यादा कुदाया है कि मैं थोड़ा चल नहीं पा रहा हूँ, ऐसा बोल सकते हो। ठीक है, फिर मिलते हैं वीडियो के आगे, दिखाएंगे कुछ आपको नया ही, कुछ अच्छा है, कुछ चटपटा सा। तो ठीक है, मिलते हैं, तब तक के लिए तो यहाँ पे बारिश कुछ इस हिसाब से हो रही है भाई साहब। सब पूरा दूर दूर तक घने बादल हैं और बारिश हो रही है। मस्त, क्या ही नज़ारा आ रहा है, मस्त एकदम। और ये दोनों मस्त पूरा बारिश को एंजॉय कर रहे हैं। और ये भी पूरा बारिश को एंजॉय कर रही है, पूरा मतलब मज़ा ही आ रहा है एकदम। ये देखो पानी गिर रहा है पूरा नीचे से। और हम हैं इस टाइम टेरिस पे मस्त बारिश का मज़ा लेते हुए। और फिलहाल तो मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। जैसे आप सब उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। तो उस दिन के बाद से मेरा आज से ये कंटिन्यू हो रहा है। तो मैं आया था घर पे, उसके बाद मैं आया, आज मेरे भाई का बर्थडे है तो मैं मिलवाता उससे। ये है मेरा भाई गोलू, आज इसका बर्थडे है। और ये है सोना, ये सोना है। और ये मेरे भैया की बेटी है। और यहाँ पे हो रही है बारिश। और मेरी आवाज़ तो बहुत कमी आ रही होगी क्योंकि बारिश की आवाज़ ज़्यादा आती है यहाँ पे। तो दिखाते हैं बारिश कैसी है। टाटा। तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। सो हेलो, जैसा कि मैंने बोला था कि गोलू का बर्थडे है तो उसका बर्थडे सेलिब्रेट करते चल के और आपको दिखाते कौन कौन है घर में। ओके।